हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है श्री राम इंटरप्राइजेस के डेमोलेशन वर्क में। आज हम एक 15 फीट लंबे बिना काम के पिलर को गिराने जा रहे हैं, जो कि कस्टमर ने पहले बनवा लिया था, जिसका अभी कोई काम नहीं है। उसके बगल में कस्टमर एक दूसरा पिलर डाल के घर बनाया, उसी तरह हम इसे तोड़ के हटा रहे हैं। देखिए, आज से हमें तोड़ करके इसका पूरा छड़ निकाल के कस्टमर को देना है, ठीक है। किसी भी प्रकार का तोड़ फोड़ का काम कराने के लिए श्री राम इंटरप्राइजेस में कॉल करें।